स्वागत है आपका हमारी आज की इस नई वीडियो में। आप सभी को बताने वालों किस तरह से आप सर्च टेबल वीडियो बनाकर अच्छा खासा अपनी वीडियो पे व्यूज ला सकते हो और चैनल को ग्रोथ कर सकते हो। जैसे कि आपने देखा बड़े यूट्यूबर ज्यादातर यही कहते हैं कि दोस्तों सर्च टेबल वीडियो बनाओ, आपका चैनल ग्रोथ होगा। तो आपके एक एप्लीकेशन है खूब बड़ी, आप यहाँ पे जिस टॉपिक पे भी वीडियो बनाना चाहते हैं आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जैसे कि एक कीवर्ड यहाँ पे रिसर्च करके आपको दिखा देता हूँ एग्जाम्पल के लिए, यूट्यूब सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं। तो आप यहाँ पे सर्च करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं इसका सर्च वॉल्यूम 100 और कंपटीशन हाई है। तो आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाओगे 100% आपकी वीडियो वायरल होगी। इसी तरह से आप यहाँ पे टॉपिक से रिसर्च करके अच्छा खासा व्यूज ला सकते हैं वीडियो पे दोस्तों। और आप प्यारा से एक थंबनेल बनाना जिससे कि और वीडियो वायरल हो। तो दोस्तों वीडियो कैसे लगी कमेंट जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।